गरीबशाह कब्रस्तान प्रकरणी आरोप प्रत्यारोप खुद्दाम कमिटीचा खुलासा सर्व आरोप बिनबुडाचे परवेज आलम गरीबशाह कब्रस्तान ही जानुल्लाह शाह दरगाहची वक प्रॉपर्टी उपाध्यक्ष परवेज आलम आज दिनांक चौदा रोजी रविवारी सकाळी अकरा वाजता मिळालेल्या माहितीनुसार जालना शहरातील साडेतीनशे वर्ष जुनी हजरत जानुल्लाह शाह दरगाह यांच्या खुद्दाम कमिटीवर मागील काही दिवसांपासून विविध आरोप लावण्यात येत आहेत यामध्ये खुद्दाम कमिटीच्या काही सदस्यांवर भूमाफिया असल्याचे तसेच गरीबशहा कब्रस्थांची संरक्षक भिंत पाडून व्यावसायिक गाळे उभारण्याचा कट असल्याचा आरोप करण्यात आला होते या सर्व आरोपांना प्रत्युत्तर देण्यासाठी खुद्दाम कमिटीचे उपाध्यक्ष परवेज आलम यांनी माध्यमांशी संवाद साधत सविस्तर भूमिका मांडली परवेज आलम यांनी स्पष्ट केले की हे सर्व आरोप पूर्णतः बिनबुडाचे व दिशाभूल करणारे आहेत हजरत जानुल्लाह शाह दरगाहाची जमीन ही वक प्रॉपर्टी असून सर्वे नंबर दोनशे बत्तीस अंतर्गत येणारी गरीबशाह कब्रस्थानची जागा ही दरगाहाच्या वक मालकीची आहे असं त्यांनी ठामपणे सांगितलंय त्यांनी आरोप केलाय की गरीबशाह कब्रस्थान कमिटीनं ही वक मालमत्ता देखरेखीच्या नावाखाली स्वतःच्या आधिपत्याखाली घेतली असून कब्रस्थान परिसरात वर्षानुवर्ष लावण्यात येणाऱ्या होर्डिंग्समधून मिळणारा पैसा हडप केला आहे तसेच या परिसरात शादीखाणा व त्यामधील अनेक खोल्या बांधून त्यातून मिळणारा निधी वापरला जात आहे मात्र मागील वीस वर्षापासून या मालमत्तेचे व आर्थिक व्यवहारांचे कोणतेही ऑडिट करण्यात आलेले नाही असा गंभीर आरोपही त्यांनी केला आहे खुद्दाम कमिटीवर खोटे आरोप करत कब्रस्थान कमिटीनं पोलिसात खोटे एन सी दाखल केल्याचा आरोपही परवेज आलम यांनी केलाय खुद्दाम कमिटीचा कब्रस्थानच्या जागेवर व्यवसाय गाळे उभारण्याचा कोणताही प्लॅन नव्हता असं स्पष्ट करत त्यांनी सांगितलं आहे की या परिसरात वर्षानुवर्ष छोटे व्यवसाय करणारे काही व्यापारी का स्वतः कमिटीकडे आले होते आणि गाळ्यांबाबत विनंती केली होती तथापि खुद्दाम कमिटीनं के आयुक्तांकडे केवळ संरक्षक भिंतीच्या डागडुजीसाठीच परवानगी मागितली होती कोणत्याही प्रकारचं बांधकाम किंवा गाळे उभारण्याचा उद्देश नव्हता त्यांनी स्पष्ट याशिवाय कब्रस्थानच्या जागेवर काही लोकांनी अवैधरित्या कब्जा केला असून हा कब्जा कायद्यानं हटवण्यात यावा तसेच यावक मालमत्तेचं नियंत्रण हजरत जानुल्लाह शाह दर्गांच्या खुद्दाम कमिटीकडे देण्यात यावे अशी मागणी परवेज आलम यानी मध्यमांशी बोलता ना के लिए बदलाम कमिटी पे ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि इस खबरस्तान को तोड़कर वहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स बनाकर ख़बरों को बेचा जाएगा पर इसका जवाब देना चाहते हैं कि कमेटी ने इस किस्म का कोई प्लान नहीं बनाया है पास मुख्तलिफ वहाँ पर जो ठेले वाले लगते हैं जो रोज़गार कमाते हैं वहाँ पर किनारे से खबरस्तान के वो लोग हमारे पास आए थे और उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की कि हम यहाँ पर बाजबता किराएदार बनना चाहते हैं ख़ब्रस्तान की दीवार को लगता है तो हमने उनके लिए एक प्लान बनाया था लेकिन वहाँ पर बहुत सारे लोगों ने एक इशू ये बनाया कि खुदाम कमेटी दरगाह हजरत जानल्ला शाह उस ख़ब्रस्तान को तोड़कर उसको हथियारने की कोशिश कर रही है इस किस्म का कोई इरादा ना तो कमेटी की जानब से हुआ ना कमेटी के किसी ज़िम्मेदार की जानब से हुआ और ना किसी खादिम की तरफ से हुआ हम यहाँ पर देखते हैं कि वहाँ पर सालों से एक मुख्तलिफ गोह का कब्जा बना हुआ है उस ख़बरस्तान पर ख़ब्रस्तान के अंदर हम देखते हैं कि पंद्रह से बीस साल से वहाँ पर होर्डिंग्स लगाई जा रही हैं उन होर्डिंग्स का सालाना इनकम क्या हो रही है उसका कोई जवाब एक ग्रोह के पास उसकी इनकम जा रही है वहाँ पर उसी को लगकर एक शादी खाना है वहाँ पर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स आए दिन होते रहते हैं शादी खानों के ज़रिए से इनकम होती है उसका कोई रिकॉर्ड आज तक नहीं है शादी खानों के ऊपर बहुत सारे कमरे बने हुए हैं उसकी इनकम होती है उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है ये तमाम की तमाम दरगाह हजरत जानल्ला शाह वक्फ संस्था की प्रॉपर्टी है लेकिन आज तक पंद्रह से बीस सालों में इसका ना तो ऑडिट हुआ है और ना ही उसका कोई लेखा जोखा आज तक ना तो कमेटी को दिया गया है ना बोर्ड को दिया गया है तो इस किस्म की जो अंधा अंधा कारोबार जो चल रहा है हम चाहते हैं कि वो बंद हो और उसके लिए अगर हमको क़ानूनी चार करना पड़ी तो बिल्कुल हम उसके लिए तैयार हैं कब्रस्तान की दीवार असल में काफ़ी अरसे से टूट कर पड़ी हुई थी और हम चाह रहे थे कि उसकी तामीर करें हमने आयुक्त साहब महानगर पालिका जालना से भी बांध काम की एक परमिशन ली है जिसकी एक रिसीव कापी आपको यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ ये सात बारा यहाँ पर मैं आपको उसकी भी निशानदेही कराता हूँ सर्वे नंबर दो इलाका ख़राबादाद ये डेजिटेड प्रॉपर्टी है दरगाह हज़रत जानुल्ला शाह की ये उसकी सात बारह की कॉपी है लीगल तौर पर बहुत सारे लोगों ने अपना कब्ज़ा जमाया कर बैठा हुआ है हम चाहते हैं कि वो कब्ज़ा कानूनी तौर पर हटाए और उसको डायरेक्ट कंट्रोल खुदाम कमेटी हजरत जाना श के हाथ में ले